आखिर हमारा पृथ्वी हमसे क्या कहना चाहती है? हमारे पृथ्वी से ये कैसा आवाज आ रहा है? सबसे पहले सैटर्न का सुनो। अब अपने कुर्सी की पेटी बंद लो, क्योंकि अब आ रहा है वीनस। पृथ्वी का साउंड सुनने से पहले आप लोग वीडियो देख लेते हो, पर लाइक सब्सक्राइब नहीं करते हो। कसम से यार, दिल से बुरा लगता है तो याद से कर देना। ये रहा पृथ्वी की आवाज। चीन टपाक डम डम। सॉरी, ये नहीं, ये है।